हेलो दोस्तों, मेरा नाम सत्यम पांडे है। वेलकम करता हूं अपने यूट्यूब चैनल संस्कृति फार्मा एंड क्लिनिक में। आज बात करने वाले हैं एक्सपेक्टोरेंट के बारे में। हम पिछले वीडियो में एंटीट्यूसिव के बारे में बात कर चुके थे। एंटीट्यूसिव में जितने सॉल्ट यूज होते हैं सूखी खांसी के लिए हम सारे बात कर चुके थे। थोड़ा सा रिकॉल करके हम एक्सपेक्टोरेंट के बारे में बात करेंगे। खांसी मैंने दो तरीके के बताई थी, एक सूखी खांसी, एक गीली खांसी। सूखी खांसी को ड्राई कफ कहते हैं या नॉन प्रोडक्टिव कफ कहते हैं। गीली खांसी को प्रोडक्टिव कफ, बेड कफ या बलगम वाली खांसी कहते हैं। सूखी खांसी में जो मेडिसिन यूज की जाती है वो एंटीट्यूसिव मेडिसिन होती है। आज हम बात करेंगे एक्सपेक्टोरेंट के बारे में। अगर डीप में जानकारी चाहिए तो हमारा एंटीट्यूसिव पे वीडियो बना हुआ है, आप उसको जाके देख लीजिएगा। एक्सपेक्टोरेंट ऐसी दवाई है जो ब्रोंकियल सिक्रीशन को बढ़ाती है या जो बलगम यानी प्रोडक्ट है उसके चिपचिपाहट को कम करती है, जिससे खांसी के द्वारा जो बलगम है उसे हटाने में सुविधा होती है। तो एक्सपेक्टोरेंट कुछ इस तरीके का काम करता है। अब बात करते हैं जो एक्सपेक्टोरेंट में सॉल्ट यूज की जाती है वो कौन कौन सी सॉल्ट होती है। तो एक्सपेक्टोरेंट दो तरीके का होता है, एक सिक्रीशन इन्हेंसर होता है और एक म्यूकोलाइटिक होता है। तो सिक्रीशन इन्हेंसर में पोटेशियम सिट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, तालु बाल्सम और वसाका और गाइफेंसिन। और म्यूकोलाइटिक में ब्रोमहेक्जिन, एम्ब्रोक्सिल, कार्बोसिस्टीन और एसिटाइलसिस्टीन ये आती हैं। सोडियम और पोटेशियम सिट्रेट ये सॉल्ट एक्शन के द्वारा ब्रोंकियल सिक्रीशन को बढ़ाता है। अगला सॉल्ट है पोटेशियम आयोडाइड। पोटेशियम आयोडाइड ये ब्रोंकियल ग्लैंड द्वारा सिक्रीट होता है और ये इरिटेट कर सकता है एयरवेज मिकोसा को। अगर लंबे समय तक पोटेशियम आयोडाइड यूज करते हैं तो थायराइड फंक्शन को अफेक्ट करता है और प्रोड्यूस करता है आयोडिज्म। अभी फ़िलहाल इस सॉल्ट का यूज बहुत कम होता है। गाइफेंसिन, तालु बाल्सम और वसाका ये ऐसी प्लांट प्रोडक्ट हैं जो ब्रोंकियल सिक्रीशन और म्यूकोसिलरी फंक्शन को बढ़ाने में हेल्प करता है। अगला सॉल्ट है अमोनियम क्लोराइड। ये वॉमिटिंग पैदा करने वाले होते हैं और ब्रोंकियल सिक्रीशन को भी बढ़ाता है। ये जितने भी सॉल्ट बताए हैं ये किसी न किसी सॉल्ट के साथ में कंबाइन होके आते हैं, जैसे बेनाड्रिल के साथ में, और कई सारे सिरप हैं उसके साथ में भी आता है। म्यूकोलाइटिक में फर्स्ट सॉल्ट है ब्रोमहेक्जिन। ब्रोमहेक्जिन ये प्लांट से निकाला जाता है, एडाटोडा वास्का से। एडाटोडा वास्का का कॉमन नेम है एडुसा या मालाबार नेट, और यह एक प्रकार का एल्कोलाइड है जो वैसिसिन का डेरिवेटिव है। यह एक म्यूकोलाइटिक और म्यूकोकाइनेटिक है जो पतले प्रचुर ब्रोंकियल सिक्रीशन को प्रेरित करने में सक्षम होता है। यह सीधे म्यूकोपॉलीसेकेराइड को डीपॉलीमराइज करता है, चिपचिपा बलगम में फाइबर के नेटवर्क को तोड़ता है, जिससे जो प्रोडक्ट होता है वो बाहर निकल जाता है। ये पार्टिकुलरली यूज किया जाता है म्यूकस प्लाक के अंदर। बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो रिनोरिया हो सकती है, लैक्रिमेशन हो सकता है, आँखों से आंसू आना, नोजिया हो सकता है, गैस्ट्रिक इरिटेशन हो सकती है, हाइपर सेंसिटिविटी हो सकती है। बात करते हैं डोज के बारे में। तो एडल्ट में 8 mg 3 टाइम देना रहता है। 1 से लेके 5 साल तक 4 mg 2 टाइम देना रहता है, यानी बीडी। 5 से लेके 10 साल तक 4 mg दिन में 3 बार देना रहता है, यानी TDS। ये सिरप के फॉर्म में भी अवेलेबल होती है और टैबलेट के फॉर्म में भी अवेलेबल होती है। इसके ब्रांड नेम के बारे में बात करें तो ब्रोमहेक्जिन के नाम से ही आती है। ब्रोमहेक्जिन कॉम्बिनेशन और इंडिविजुअल के फॉर्म में अवेलेबल होती है। बात करते हैं सेकंड सॉल्ट के बारे में, एम्ब्रोक्सिल। तो एम्ब्रोक्सिल जैसे ब्रोमहेक्जिन काम करती है, सेम काम करती है, इसके साइड इफ़ेक्ट भी सेम होते हैं। बात करते हैं डोज के बारे में।
तो 15 से लेकर 30 mg तक दिन में 3 बार दिया जा सकता है, यानी TDS। इसका सिरप भी आता है और टैबलेट भी आता है। ये कॉम्बिनेशन के फॉर्म में भी अवेलेबल होती है और इंडिविजुअल भी आता है। बात करते हैं ब्रांड नेम के बारे में, तो एम्ब्रोडिल, म्यूकोलाइट, एम्ब्रोलाइट, तो ये सब कुछ इसके ब्रांड नेम हैं। थर्ड सॉल्ट है एसिटाइलसिस्टीन। एसिटाइलसिस्टीन ये डिजीज़ में एडजुवेंट थेरेपी के रूप में दिया जाता है। लंग्स और ईयरवेज बीमारियों में उपयोग किया जाता है, जैसे ब्रोंकाइटिस, एम्फाइसेमा, गाढ़ा स्टिकी म्यूकस हो जाता है तो उसमें दिया जाता है। इस कंडीशन को सिस्टिक फाइब्रोसिस कहा जाता है। आमतौर पर अत्यधिक म्यूकस सिक्रीशन से संबंधित बीमारियों में दिया जाता है। बात करते हैं डोज के बारे में, तो ओरली 200 से लेकर 600 mg तक दिन में 3 बार दिया जा सकता है। ये अवेलेबल होती है नेबुलाइज के फॉर्म में, टैबलेट के फॉर्म में, इंजेक्शन के फॉर्म में और इन्हेलर के फॉर्म में। बात करते हैं ब्रांड नेम के बारे में, तो म्यूकोटैब, म्यूकोमैक्स, ये सब कुछ इसके ब्रांड नेम है। बात करते हैं फोर्थ सॉल्ट कार्बोसिस्टीन के बारे में। जैसे एसिटाइलसिस्टीन काम करती है वैसे कार्बोसिस्टीन भी काम करती है। इसके डोज के बारे में बात करते हैं, तो ओरली 250 mg से लेके 750 mg तक दिन में 3 बार यानी TDS दिया जा सकता है। कार्बोसिस्टीन उन पेशेंट में ज़्यादा दिया जाता है जिसको क्रोनिक ब्रोंकाइटिस है। इसके कुछ कंट्राइंडिकेशन भी हैं, जैसे पेप्टिक अल्सर वाले पेशेंट को नहीं दिया जाता है। बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट के बारे में, तो रेसिस हो सकता है, गैस्ट्रिक डिस्कम्फर्ट हो सकता है। बात करते हैं ब्रांड नेम के बारे में, तो म्यूकोडाई के नाम से मार्केट में उपलब्ध होती है 375 mg में और 250 mg में। इस वीडियो में जितने भी सॉल्ट बताए हैं ये बलगम वाली खांसी और म्यूकस सिक्रीशन के लिए उपयोग किया जाता है। आप सॉल्ट देख के ये पता लगा सकते हैं कि ये बलगम वाली खांसी के लिए है या नॉन बलगम वाली खांसी के लिए है।